सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस बी.आर. गवई और जस्टिस विश्वनाथन की बेंच ने कहा कि किसी पर्सन का अक्यूज्ड या क्रिमिनल होना इस बात को जस्टिफाई नहीं करता है कि उसके घर या प्रॉपर्टी को बुलडोजर से गिरा दिया जाए। What is now popularly called as bulldozer justice, where we have seen people seeing repatriation demolitions taking place. This was a reference by one of the councils. दरअसल 1 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट में इंडिया के अलग अलग हिस्सों में जो बुलडोजर एक्शन चल रहे हैं उस पर सुनवाई चल रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने सॉलिसिटर जनरल से पूछा कि क्या किसी अक्यूज्ड या क्रिमिनल की सजा उसके घर वालों को दी जा सकती है। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि एडमिनिस्ट्रेशन को डेमोक्रेसी का मौकरी बनाने की परमिशन नहीं दी जा सकती। अगर कहीं कोई इलीगल ऑक्यूपेशन हो, रेलवे लाइंस पर, वाटर बॉडीज पर प्रॉपर्टी बना ली गई हो तो उसके लिए प्रायर नोटिस देना चाहिए। वो लोअर कोर्ट है, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है। साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट इस पर एक गाइडलाइंस बनाएगी ताकि एप्लीकेशन ऑफ लॉ इक्वल हो और वो पूरे इंडिया में एप्लीकेबल हो।